फ़ोन की वॉल्यूम बहुत काफ़ी कम आ रही है। कैसे आप अपने फ़ोन की वॉल्यूम को तेज़ करेंगे? जैसे कि काफ़ी फ़ोन आप भी अपने फ़ोन में वॉल्यूम काफ़ी तेज़ कर पाएँगे। जैसे कि आप कुछ भी देखते हैं, सुनते हैं तो काफ़ी वॉल्यूम कम सुनने को मिलती है। तो आप अपनी वॉल्यूम को काफ़ी तेज़ कर सकते हैं। कैसे करेंगे? यहाँ आपको प्ले स्टोर पर ओपन करना है, ये ऐप इसको इंस्टॉल करेंगे और इसमें सेटिंग्स हैं जो आप करेंगे। तो यहाँ इसको ओपन करना है, ये आपको इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करेंगे। तो आपको यहाँ पहले चेक कर लेना है कि ये आपके में कनेक्ट है कि नहीं। यहाँ तो कनेक्ट देखने के लिए आपको ऊपर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं वोस्टेज ऑन। अगर आपके में वोस्टेज ऑफ है तो ये आपके में कनेक्ट नहीं है। यहाँ आपको इस तरीके से कनेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ आप क्लिक करेंगे तो कनेक्ट हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ से सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ दोनों ऑप्शन को आपको ऑफ है, इनको ऑन कर देना है। इन ऑन करने के बाद यहाँ आप इस तरीके तीसरे वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ आपको 18-19 पर इस तरीके से यहाँ पर कर लेना है। 18 या 19 इस तरीके से ये कर लेंगे और करने के बाद बैक आएंगे। अब आपको यहाँ देखना है, इसे आप यहाँ पोस्ट वाले ऑप्शन को इस तरीके से नीचे इसको यहाँ पर आपको 15 से 20 के बीच में ही रखना है। और यहाँ आप देख सकते हो वार्निंग लगी हुई है। अगर आप ज़्यादा तेज़ आवाज़ करते हैं तो ये आपकी स्पीकर को डैमेज भी हो सकता है। तो इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, वार्निंग दी गई हुई है। यहाँ आप देख सकते हैं, इसे रीड भी पढ़ सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर देख सकते हैं डैमेज लिखा हुआ है, वॉल्यूम में डैमेज स्पीकर। यहाँ देख सकते हैं अगर आप यहाँ 40 तक रखते हैं तो आपका स्पीकर डैमेज हो सकता है। तो यहाँ आप क्या कर सकते हैं, 15 से 20 के बीच में ही रखें। और इसे करने के बाद अब आपको क्या करना है, इस तरीके से ऑन देखने के बाद इस तरीके से ऑन कर लेंगे। तो आप इस तरीके से कर लेते हैं तो आपके फ़ोन की साउंड दुगनी हो जाएगी और काफ़ी साउंड बेस सुनने को देखने को मिलेगा आपको। इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।